तो दोस्तों चलो देखते हैं कि किस देश का टेप सबसे ज्यादा मजबूत है। तो सबसे पहले यह लड़का जापान का टेप लेकर उसको स्विमिंग पूल के चारों तरफ लगा देता है। उसके बाद उस पर जैसे ही जंप करता है तो जापान के टेप की धज्जियां उड़ जाती है। और अब बारी आती है पाकिस्तान के टेप की। तो सबसे पहले यह लड़का पाकिस्तान का टेप लेकर स्विमिंग पूल के चारों तरफ लगा देता है और उसे पर जैसे ही जंप करता है तो पाकिस्तान का टेप चारों तरफ बिखर जाता है। और अब बारी आती है अपने प्यारे देश भारत की। लेकिन उसे देखने से पहले अगर आप भी इंडियन आर्मी को दिल से प्यार करते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट में इंडियन आर्मी जरूर लिखें। तो लास्ट में इंडिया की टेप आखिरी तक टिकती है और जापान और पाकिस्तान के टेप को पीछे छोड़ देती है।